दोस्तों यहाँ ये लड़की फोन पर बिजी थी, तभी यह लड़के मौका पाकर उसका बैग अपने बैग से बदल देते हैं। फिर बैग बदल के चुपचाप खड़े हो जाते हैं और मौका पाकर वहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं। इधर इनका बॉस वेट कर रहा था, तभी दोनों आकर कहते हैं बॉस आज तो बहुत मोटा हाथ लगा है, इससे तो हम सभी की लाइफ सेट हो जाएगी। तब बॉस कहता है फटाफट से खोल कर दिखा क्या है, तो ये कहता है बॉस 50-50 बांटेंगे। तब बॉस कहता है औकात मत भूल, प्लान मेरा था। और तभी वो बैग खोलने लगता है, लेकिन अब इस बैग में जो निकला उसे देखकर तो चोरों के होश ही उड़ गए। पर उसे देखने से पहले मुझे पता है आप लोग सिर्फ कसम देने वालों को ही लाइक करते हो। अगर आपका दिल करे तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट पर अपना प्यारा सा नाम जरूर लिख देना। अंत में जब ये बैग खोलते हैं तो उसमें टेडी बेयर निकलता है।